एक बार जंगल में एक शेर और एक छोटी चिड़िया रहते थे। शेर जंगल का राजा था और बहुत ताकतवर था, जबकि चिड़िया छोटी और नन्ही थी। एक दिन शेर शिकार करते समय शिकारी के जाल में फंस गया। उसने जोर लगाकर कोशिश की, लेकिन जाल नहीं टूटा। तभी चिड़िया उड़कर आई और बोली, चिंता मत करो दोस्त, मैं मदद करती हूँ। उसने अपनी छोटी चोंच से धीरे धीरे जाल को काटना शुरू किया। कुछ देर बाद शेर आज़ाद हो गया। शेर ने चिड़िया को धन्यवाद दिया और समझा कि छोटा हो या बड़ा, हर किसी की मदद की अहमियत होती है। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।